सेकंड फ्लोर का प्लास्टर हमारा पूरा हो चुका है। ये आज का अपडेट है। ये पूरा फ्लोर कंप्लीट हो चुका है प्लास्टर से। और अभी कारीगर के सारे पॉइंट्स छोड़े हुए हैं लाइट्स के। ये रूम कंप्लीट है, पीछे डक कंप्लीट है, ये रूम कंप्लीट है, बाहर का कंप्लीट हो गया है। मैं भी नीचे जा रही थी इसलिए तो मैं यहीं से दिखा रही हूँ। काफ़ी ऊपर नीचे हो चुका है। ये इसका प्लान करना है, जो खुला हुआ है ना रूम में डक आ रहा है, इसको या तो हम ग्लास शीट से करेंगे, कुछ ऐसा प्लान है। वेंटिलेटेड एरिया सबसे ज़्यादा यही है क्योंकि क्रॉस वेंटिलेशन है। तो ये था आज का अपडेट। रेस्ट हम बताएंगे, अभी नीचे का सारा बाकी है। ये नीचे ये हमारा फ्लोर है, नीचे ग्राउंड, फर्स्ट फ्लोर, देन सेकंड फ्लोर।